Oh, no, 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 no. Oh, no, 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 no. Hey, you! हेलो फ्रेंड, माय यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, मैं जल्दी वीडियो आपको इसीलिए नहीं दे पाया क्योंकि मेरी तबीयत ठीक नहीं थी और मेरे साथ हैं डॉक्टर साहब जिन्होंने मेरा 4 साल से जीवन बचाए रखा है और यूट्यूब पर मैं आपके सामने हूँ। दोस्तों, इनका भी एक चैनल है डॉक्टर प्रशांत मेहता के नाम से और ये डॉक्टर भी हैं और इनका सॉन्ग्स भी हैं और इनके चैनल पर जाकर के देखें और मैं आपके सामने सर से कुछ बात कराना चाहता हूँ, ये आपके सामने बताएँगे। श्योर। थैंक यू कोमल। मुझे बहुत खुशी है कि आप इतना अच्छा कर रहे हो और एंड सब लोग आपको इतना सपोर्ट कर रहे हैं एंड आप अपना टैलेंट सबको दिखा पा रहे हो। मुझे बहुत खुशी है इस बात की। एंड मैं डॉक्टर प्रशांत मेहता हूँ। मैं इनका जो ब्लड कैंसर की बीमारी इनको थी जिसका मैं इलाज कर रहा था 4 साल से और वो अच्छे अच्छे हो गए हैं, ठीक हो गई है बीमारी इनकी, एक टैबलेट से ही ठीक हो गई है। मुझे बहुत खुशी है इस बात की। एंड कोमल, कांग्रेचुलेशंस फॉर ऑल दैट यू आर डूइंग। बहुत खुशी है थैंक मुझे। यू। दोस्तों, इनके चैनल पर पहुँचें और सर का चैनल को चेक करें और उस पे गाने देखें और डॉक्टर से संबंधित भी इनकी वीडियो बनी हुई हैं, इन सभी को देखें और इंस्टाग्राम पर भी हैं सर हमारे और मेरे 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 चैनल का नाम जो है यूट्यूब पे आई प्रशांत लाइव, उस पे मैं अपना म्यूज़िक शेयर करता हूँ मोस्टली। एंड जो मेरा इंस्टा हैंडल है दैट्स आल्सो आई प्रशांत लाइव, उस पे भी मैं म्यूज़िक शेयर करता हूँ। बट इफ यू वांट टू रीच आउट टू मी फॉर एनी मेडिकल क्वेरीज़, आप रीच आउट कर सकते हैं। वी विल ट्राई टू हेल्प यू एज़ बेस्ट एज़ पॉसिबल। ठीक है दोस्तों, मैं काफ़ी दिनों से आपका इसी इंतज़ार कर रहा था कि मैं डॉक्टर साहब को अपने चैनल पर अवश्य लाऊँगा और देखो मैं आपके सामने ले आया हूँ, जिन्होंने मेरे जीवन को बचाए रखा है और ऐसे ही आपके सामने नई-नई वीडियो आती रहेंगी और सर के चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट करें। थैंक यू। वंदे मातरम। जय हिंद, जय भारत।